दोस्तों ये एक जानवर ऐसा है, बस यही एक ऐसा सच्चा साथी होता है जो हमें कभी नहीं छोड़ता। जब तक हम इसे मारे पीटे नहीं तब तक ये हमसे दूर नहीं जाता, क्योंकि ये हमें सच्चा प्यार कर रहा होता है। और इस जानवर के अंदर परमात्मा ने ही कुछ ऐसी खास चीज़ें डाली हुई है जिसकी वजह से ये हमें कभी नहीं छोड़ता, और हमसे कुछ चाहता भी नहीं है कि जिससे इसको कोई लालच हो। सिर्फ और ये जो एक आध रोटी